The next C program based on search operations. Means write a C program to find the first capital letter in a given string. Means आपको simply एक function write down करना है. इस function के अंदर आप जो भी string pass करोगे, इसे string के respect में return क्या कराना है? First uppercase letter. Uppercase characters की बात करें, just possible uppercase letters क्या होंगे? A, B, C, D up to Z. And the ASCII value of A is 65, 66, 67 and 90. Means अगर कोई भी character uppercase की category में आता है तो इसका ASCII value क्या होगा? Within a range of 65 and 90. Means अगर किसी भी character का ASCII value या तो 65 से बड़ा या 65 के equal है and 90 से छोटा या 90 के equal है, then इस particular character को आप every time consider करोगे जो uppercase character. Then one more case, हो सकता है किसी भी character, किसी भी string के अंदर uppercase character found ही ना हो रहा, अगर character found नहीं हो रहा है, तो उसके इसमें return क्या कराएंगे? -1. अगर character found हो रहा है, तो उस found में से first occurrence के respect में return क्या करा हुए? Indexed position. Return क्या कराएंगे इसके इसमें? Just indexed positions. Clear? There are two possible cases of the clear given functions. Suppose अगर आपको आज कोई string given है like that, string is string as A, B, then capital C, then small d, capital E and null. और इस टाइप से आपके पास कोई भी string given है, से string के respect में, जस्ट आपको perform क्या कराना है? Traverse operation. Means जो भी given string है, से string के elements को one by one visit करेंगे, plus जो भी element है, से element को मैं consider करूँगा as a of I. A of I means any element. Means अगर first time I का value क्या है? Just 0. अगर I का value 0 then इस place पर replace क्या हुआ? A of 0 का value. Means अगर every time A of I का value check किसे कराएंगे? Within a range of ASCII value of uppercase character. Means अगर किसी भी A of I का value इसे ASCII value के अंदर lie करता है, then उस character का immediately consider करोगे जा uppercase alphabet, then return क्या कराएंगे? Index. और index just manage किससे हुआ? I से, इसलिए return क्या कराओगे? Value of I. For example, first time manage क्या करेंगे? A of I is greater than equals to ASCII value of capital A and value of A of I is less than equals to ASCII value of capital Z. अगर एक condition true है, check किसके थ्रू करें? By using if. Then immediately, अगर एक condition true है, इसका मतलब क्या है? इस given character is uppercase. Plus, अगर एक condition जैसे ही first time match होगा, first time match होने के केस में immediately return क्या करा होगा? Value of I. और I just represent क्या करा? Index. Clear? Plus, इस केस में I को manage किसके थ्रू करेंगे? I just manage क्या करेगा? Index of the array element. तो array element के अंदर first element का index क्या है? 0. इसलिए I का initialization किससे हुआ? Just 0 से. यानि loop कब तक चलाना? जब तक आपको या तो null नहीं मिल जाता या फिर element found नहीं हो जाता. जैसे इस केस में A of I का value null होता है, इसका मतलब क्या है? Means अगर A of I का value null found हो रहा है, loop completely execute हो चुका, लेकिन कोई भी uppercase character found नहीं हुआ. अगर uppercase found नहीं हुआ, then immediately control का send होगा outside body of loop. जैसे ही control loop के बाहर आएगा, तो इसका मतलब क्या है? इसे loop के set में डुआ है null से. By occurrence of null. अगर null appear हो चुका है, इसका मतलब क्या है? इसे कोई character या uppercase letter found ही नहीं हुआ, तो इस केस में failure के केस में return क्या कराओगे? -1. Clear? -1. इसे every time I के केस में just difference कितने का create हो रहा है? 1 का in increasing order. इसे इस logic के through या small code के through first occurrence of uppercase alphabet find out करना possible है. For example, some variable I. I के case में first time initialization क्या हो रहा है? 0. I becomes 0. Then A of I. A of 0 में क्या found हो रहा है? Character small a. और small a का ASCII value क्या है? 97. Is non-zero. Condition is true. Condition true है. I का value जब 0 है, तो उसके इसमें condition कैसा है? True. True होने के इसमें condition test होगा if condition. क्यों? If condition मैंने provide कहाँ किया है? Inside body of loop. क्योंकि loop को ना ही मैंने semicolon से terminate किया, ना ही curly braces. तो terminate कैसे होगा? First semicolon. इसे if consider होगा जब body of loop. Clear? Then A of I. A of I का value क्या है? Capital A. Capital A का ASCII value क्या है? 97. जस्ट मैं condition को space पर write down कर रहा हूँ. A of I is greater than or equals to capital A. Capital A का ASCII value क्या है? Just 65. And
value of a of I is less than or equals to ask value of z, और z का ask value क्या जस्ट मैंने अभी mention किया था 90 और a का ask value क्या था 65. Currently a of I में I का value क्या है 0 और 0 index में found किया रहा character a, character small a, small a का ask value क्या है 97, 97 greater than equals to 65 condition is true. And के case में first condition true है, test क्या है second वैल्यू क्या 97 मींस 97 65 से तो बड़ा है लेकिन 97 90 से छोटा है क्या नहीं देन सेकंड कंडीशन फॉल्स है सेकंड कंडीशन फॉल्स है देन एफ का बॉडी एग्जीक्यूट नहीं हुआ तो आई प्लस प्लस होगा तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी इस केस में जस्ट 1 नेक्स्ट टाइम लूप के अंदर सप्लाई क्या हुआ a1 का वैल्यू और a ऑफ 1 में क्या फाउंड हो रहा है स्मॉल b का आस्क वैल्यू क्या है अगेन 98 98 65 से बड़ा है कंडीशन 2 पहले तो 98 स्पेस मींस फर्स्ट टाइम स्पेस पर क्या पास हुआ 97 सेकंड टाइम 98 दोनों केस में कंडीशन 2 है देन इफ कंडीशन टेस्ट हुआ इफ कंडीशन के अकॉर्डिंग 98 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 65 फर्स्ट कंडीशन इज 2 देन एंड के रिस्पेक्ट में सेकंड कंडीशन टेस्ट हुआ 98 इज लेस देन इक्वल्स टू 90 अगेन सेकंड कंडीशन कैसा है फॉल्स देन अगेन कंप्लीट इफ कंडीशन कैसा है फॉल्स देन फिर से परफॉर्म किया हुआ आई प्लस प्लस तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी 2 नेक्स्ट टाइम स्पेस पर पास किया हुआ ए ऑफ 2 का वैल्यू और ए ऑफ 2 में क्या है कैपिटल सी का आज की वैल्यू का 67 अगेन नॉन जीरो नंबर है फॉर लूप का कंडीशन कैसा है ट्रू देन इफ कंडीशन टेस्ट होगा इफ कंडीशन में पास किया हुआ सी और सी का आज की वैल्यू क्या है जस्ट 67 67 इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 65 दिस कंडीशन इज ट्रू देन एंड के रिस्पेक्ट में सेकंड कंडीशन टेस्ट होगा 67 इज लेस देन इक्वल्स टू 90 मींस सेकंड कंडीशन ट्रू तो ओवरऑल कंडीशन क्या है कंप्लीट रिजल्ट इज ट्रू दोनों ही कंडीशन ट्रू देन कंट्रोल का जाए इनसाइड बॉडी ऑफ इफ इफ के अंदर क्या रिटर्न आई आई के प्लेस पर जस्ट रिप्लेस किया जाएगा वैल्यू ऑफ आई दिस प्लेस रिटर्न क्या हुआ 2 2 क्या था फर्स्ट अपर केस कैरेक्टर का जस्ट इंडेक्स वैल्यू मींस इसके जस्ट बाद अगेन फिर से भी आपको क्या मिलने वाला था जस्ट ई ई भी क्या इस केस में अपर केस लेकिन आपको जस्ट रिटर्न क्या कराना फर्स्ट कैपिटल लेटर मींस एक बार आपको फर्स्ट कैपिटल लेटर मिल गया या एक बार आपको कैपिटल लेटर मिल गया उसके बाद आपको लूप कंटिन्यू करने की जरूरत नहीं इसलिए मैंने यूज किया कि डायरेक्टली रिटर्न स्टेटमेंट क्लियर नेक्स्ट इसके लिए फाइनली कोड क्या रिटर्न कराओ रिटर्न क्या हो रहा है ऐसे इंडेक्स और इंडेक्स का टाइप क्या होता है इंटीजर इसलिए फंक्शन का रिटर्न टाइप यूज करेंगे एज इंटीजर फंक्शन नेम एज गेट फर्स्ट कैपिटल फंक्शन नेम एज वी आर यूजिंग गेट फर्स्ट कैपिटल और फर्स्ट अपर आर्ग्यूमेंट में रिक्वायर्ड क्या हुआ कैरेक्टर एरे ए नेक्स्ट वन जस्ट आपको एक सिंगल वेरिएबल डिफाइन करने की जरूरत है ओनली इटरेटिव वेरिएबल आई देन लूप मैनेज करेंगे लूप को मैनेज करने का जस्ट पर्पज क्या है विजिटिंग ऑल एलिमेंट ऑफ द गिवन कैरेक्टर एरे और गिवन स्ट्रिंग फर्स्ट एलिमेंट का इंडेक्स जीरो से स्टार्ट हो रहा है इसलिए आई का इनिशियलाइजेशन कैसे कराया मैंने जीरो से देन कंडीशन ये लूप कब तक चलाना है जब तक ए ऑफ आई इटसेल्फ जीरो नहीं हो जाता है नल नहीं हो जाता जैसे नल होगा देन इमीडिएटली कंडीशन फॉल्स हो जाएगा आई प्लस प्लस देन ओपनिंग इसके जस्ट बाद क्या है इंटरनली इफ कंडीशन तो इफ कंडीशन में जस्ट प्रोवाइड चेक क्या किया इफ वैल्यू ऑफ ए ऑफ आई इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू कैपिटल ए मीन्स अगर ए ऑफ आई का वैल्यू इस रेंज के अंदर लाई कर रहा है इसका मतलब ए ऑफ आई रिप्रेजेंट क्या कर रहा है होल्ड क्या कर रहा है सम कैपिटल लेटर देन अगर दोनों ही कंडीशन ट्रू देन रिप्रेजेंट क्या कर रहा है ए ऑफ आई कंटेंस कैपिटल कैपिटल लेटर देन इमीडिएटली इस कैपिटल लेटर का इंडेक्स वैल्यू रिटर्न कराओ और इंडेक्स किस में स्टोर है आई में जैसे इस रिटर्न स्टेटमेंट को चांस मिलेगा कंट्रोल कहाँ सेंड हुआ इट्स कॉलिंग प्लेस और एक बार कंट्रोल कॉलिंग प्लेस पर सेंड हो गया देन वापस आने के चांस है क्या नहीं इसलिए लूप इनडायरेक्टली टर्मिनेट हो रहा है रिटर्न स्टेटमेंट के थ्रू अगर ए एफ आई का वैल्यू नल हुआ देन कंट्रोल का आएगा बार बार आया था रिटर्न क्या कराओगे माइनस वन क्योंकि माइनस वन क्या रिप्रेजेंट करेगा गिवन कैकोमिस देयर इज नो अपर केस कैरेक्टर फाउंड इन द गिवन स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के अंदर अगर कोई भी अपर केस कैरेक्टर फाउंड हो रहा है उसके रिटर्न क्या होगा माइनस वन जस्ट इसके लिए राइट डाउन करेंगे मेन फंक्शन वाइड मेन मेन के अंदर प्रोवाइड करेंगे सम एरे डिक्लेरेशन और कैरेक्टर एरे वी कैन से स्ट्रिंग रीडिंग इनपुट्स फ्रॉम अ कीबोर्ड इनपुट्स को रीड करने के लिए अगर मैं यूज करूँ गेट्स फंक्शन गेट्स ने सप्लाई क्या किया एरे ए का एड्रेस स्ट्रिंग रीड करने के जस्ट बाद कॉल क्या करोगे गेट फर्स्ट कैपिटल मीन्स डायरेक्टली कौन करेगा इसको मैं कॉल कर रहा हूँ इनसाइड प्रिंटएफ प्रिंटएफ फंक्शन रिटर्न किया प्रिंटएफ के अंदर कॉल क्या कराएंगे गेट फर्स्ट कैपिटल कैरेक्टर रिटर्न होगा देन इसको डिस्प्ले कराएं डायरेक्टली डिस्प्ले न करा के इसको किसी वेरिएबल में असाइन करा रहा हूँ मैं जस्ट एक और वेरिएबल क्रिएट कर लिया जा इंटीजर
I, then I equals to get first capital. इन सेम मैंने यूजर डिफाइंड फंक्शन कॉल करा है, इसमें सप्लाई क्या कराया, रिक्वायर्ड स्ट्रिंग ए, देन इसके जस्ट बाय जस्ट इस प्लेस पर चेक करेंगे इफ I not equals to minus one. अगर I का वैल्यू माइनस वन नहीं है या I, इस फंक्शन ने माइनस वन रिटर्न नहीं किया, मतलब क्या है रिटर्न क्या हुआ है, प्रॉपर पोजिशन ऑफ द अपर केस कैरेक्टर. देन डिस्प्ले क्या कराओगे, प्रिंट एफ देन फर्स्ट कैपिटल एज और फर्स्ट कैपिटल लेटर एज परसेंट डी. देन इसके जस्ट बाद डिस्प्ले करा लेंगे ए ऑफ आई, और आई में क्या स्टोर है, जस्ट वैलिड इंडेक्स जस्ट बिकॉज ऑफ कॉलिंग दैट फंक्शन. अगर एक इफ कंडीशन फॉल्स है, इफ कंडीशन का फॉल्स होगा आई का वैल्यू माइनस वन है, अगर आई का वैल्यू माइनस वन है इसका मतलब क्या है, कोई भी अपर केस कैरेक्टर फाउंड ही नहीं हो रहा, इसलिए डायरेक्टली क्या डिस्प्ले करा लोगे इस केस में, प्रिंट एफ और पोर्ट्स नॉट फाउंड, जस्ट नॉट फाउंड, क्लोज दिस एंड क्लोजिंग दिस मेन फंक्शन. इस टाइप से फर्स्ट कैपिटल लेटर का ऑकरेंस रिटर्न कराना पॉसिबल, ऑकरेंस और वी कैन से इंडेक्स्ड पोजिशन वैल्यू.